वालेकुम मेरी प्यारी फैमिली कैसे हो आप सब अल्लाह का करम मैं भी ठीक हूँ आज का जो व्लॉग है ना ये मेरे घर में कुछ काम हो रहा था ये आपको ग्रिल नज़र आ रही है ना ये वाली ग्रिल हमारे बरामदे में लगी हुई है और एक ये जो सेक्शन आपको नज़र आ रहा है ये बिल्कुल सेपरेट है यानी कि ओपन है और ये वाला जो ये टोटली बंद है और जो है ना जब भी बारिश वगैरह आती है तो इतनी तंगी हो जाती है कि बारिश का सारा पानी जो है ना वो अंदर आता है तो हम काफ़ी देर से सोच रहे थे कि हम क्या करें इसका क्या हल निकालें क्योंकि सारा जो सामान मेरा बरामदे में पड़ा होता था ना सारा फर्नीचर ख़राब हो जाता था मुझे सारा कुछ बारिश के दिनों में उठाना पड़ता था टोटली फारग बरामदा करना पड़ता था तो बड़ी तंगी होती थी तो फिर मैंने ना इसका यही हम लोगों ने हस्बैंड और मैंने ना यही हल सोचा कि इसको ना फाइबर शीट जो होती है ना वो लगवा लें ताकि जो रोशनी भी आए और जो है बारिश में जो तंगी होती है उससे भी छुटकारा मिल जाए तो फिर हमें ना मशवरा किसी से किया उन्होंने कहा कि आप फाइबर शीट जो है ना वो लगवा लें उससे आपका ये सारा जो मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे बारिश के दिनों में वैसे तो हवा के लिए रखा था के हुआ था ओपन के हवा लगेगी रोशनी आएगी लेकिन ना बारिश के दिनों में बहुत आंधी आती है तूफ़ान आते हैं आपको पता गर्मियों के मौसमों में कितने इस दफ़ा बारिश हुई थी तो सारी वो जैसे पंजाबी में हम झम् बोलते हैं वो सारी अंदर पड़ रही थी ना तो सारा तो वो एक मुझे क्या कहते हैं जब ज़्यादा बारिश आती है तो ज़्यादा पानी आता है जब बारिश आती है तो पानी आता है जब ज़्यादा बारिश आती है तो ज़्यादा पानी आता है तो बस जनाब यही था कि ना फिर इसका हमने यही हाल सोचा कि ये लगवा लेते हैं ताकि रोशनी भी मिले और ए, क्या है सामान की भी हफाजत हो जाए तो अब ये मिस्त्री हम लेकर आए थे वो कटिंग कर रहे हैं पूरी पहले पेमाइश करते हैं फिर उस हिसाब से फिर शीट की कटिंग करते हैं और उधर वाला तो कोई मसला ही नहीं क्योंकि वो तो फिक्स है वो तो लग गई है ठीक है और ये जो दो पल्ले हैं ना दरवाजे के ये सेपरेट हैं इसकी ये देखें ये अब सारी पेमाइश ये जो मिस्त्री है वो कर रहा है और इसकी अब अलहदा अलहदा से वो शीट की कटिंग होगी और वो लगेगी इसके ऊपर और ये जो आपको कुंडी नज़र आ रही है ना अंदर ये अंदर भी है और ये बाहर भी है ये देखें अब ये इसकी पेमाइश करके ले गए थे अब इसकी शीट उन्होंने कटिंग की है इसके साइज़ के अकॉर्डिंग अब इस पे लगानी ये मेरा ख़्याल इस साइड की नहीं ये उस दरवाज़े की साइड की है ना जो इसका दूसरा पल्ला है इसकी साइड की है तो ये ना बस सुबह सुबह का टाइम था और मैंने ना कहा कि चले मैं अपने व्यूवर्स के लिए भी ना थोड़ी सी शूट कर लूँ वीडियो आपके आप फैमिली और मेरी थोड़ा सा सपोर्ट यार कर दिया करें कोई बात नहीं आ, क्या कहते हैं अगर अच्छी वीडियो लगे तो सब्सक्राइब कर दिया करें मेरे चैनल को और लाइक भी कर दिया करें और कमेंट में आपने मुझे ज़रूर बताना है कि आप को ये मेरी वीडियो कैसी लगी है और ये मैंने बस एक आइडिया था मैंने कहा अगर मेरी और बहनें भी इस मसले से परेशान हैं जिनका सामान वग़ैरह ख़राब होता है या कुछ ग्रिल का इस तरह है तो वो भी इस वीडियो से कुछ यानी कि आइडिया उनको मिल जाए कि वो भी इस तरह की कोई शीट लगा लें क्योंकि इतनी ये महंगी भी नहीं पड़ी और इधर भी हमने लगवाई है और नीचे ना हमारा जो गेट है ना गिराज का वो भी मैं बाद में आपके साथ शेयर करूँगी ये देखें साथ साथ मैं चाय भी कश्मीरी मैंने बनाई थी वो भी पी रही हूँ और साथ साथ मैं आपके लिए वीडियो भी बना रही हूँ बाहर जाना अलाउ नहीं था क्योंकि वर्कर काम कर रहे थे तो इसलिए मैं किचन में छुप छुप के वीडियो बना रही थी आप सबके लिए मैंने कहा चलें मैं आपके साथ जो है ना आज के व्लॉग में मैं शेयर कर लूँगी कि ये देखें अब ये दूसरी भी उन्होंने शीट लगा दी है ये जो बाहर की कुंडियाँ हैं ना उसमें उन्होंने क्या कहते हैं कट वगैरह लगा के तो शीट फिक्स की है और जो कील होते हैं ना इस ये जो ड्रिल मशीन है इसकी मदद से वो कील लगा रहे हैं और जब ये लगा लेंगे ना मैं सारी आपको बाहर से जाकर अच्छे से सारी वीडियो बना के दिखाऊंगी कि किस तरह की बाहर से लग रही है अंदर से तो मैं इतना ही बस वीडियो शूट कर सकी थी और नीचे जो हमारे गेट का है ना वो भी ऐसे ही है वो भी ऊपर से ना काफ़ी ग्रिल बड़ी सी है और बाजार से गुजरने वाले आदमी सारे नजर आते थे तो घर का ना इतना यानी कि वो पर्दा भी नहीं था तो इसलिए फिर मैंने कहा कि इसमें भी हम वही शीट लगवा लेते हैं और बाहर गेट के जो ऊपर वाली ग्रिल है ना उस पर भी लगवा लेते हैं क्योंकि जब कभी बारिश आती है ना तो गिराज में से भी पानी कभी कभी हवा के साथ अंदर गिराज में आता है मोटरसाइकिलें गाड़ी खड़ी होती है तो नुकसान होता है अब ये देखें जो सेंटर में आपको टेबल नज़र आ रहा है ना चारपाई और टेबल नज़र आ रहा है यहाँ तक बारिश का पानी आता था तो बड़ी तंगी मेरे लिए बन जाती थी मुझे सारा ये बरामदा फारक करना पड़ता था बारिश के मौसम में ना तो सारी झम पड़ती थी और ये देखें अब इधर ये सारा ये कील वग़ैरह लगा रहे हैं और क्या कहते हैं उधर वाली देख रहे हैं आप वो सेपरेट है वो बिल्कुल लग गई है ये देख रहे हैं अब ये ना बाहर से अब उन्होंने कील वग़ैरह लगाए हैं और ये यानी कि कंप्लीट लग चुकी है बस थोड़े बहुत कील वगैरह रहते हैं वो लगा रहे हैं जैसे ये लगा के जाते हैं ना तो मैं आपको सारा बाहर का जाकर व्यू दिखाऊंगी कि कैसा लगता है और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें और सब्सक्राइब माय चैनल फॉर मोर व्लॉग्स ओके ठीक है ना आप ख्याल रखा करें इतनी मेहनत से मैं यार वीडियो आप लोगों के लिए बनाती हूँ तो ये आपकी तरफ से एक प्यार ही होता है हमारे लिए और ज़रा मोटिवेशन मिलती है कि चलें आ, क्या कहते हैं और वीडियो बनाएं और मैं आपके साथ वीडियो अपनी शेयर करूं डेली का जो व्लॉग मेरा घर में हम औरतों के काम होते हैं मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूं आप देखें ये यहाँ पे लग चुकी है और मैं अभी आपको बाहर का सारा व्यू दिखाती हूं ये देखें ये बिल्कुल सेपरेट है ये कुंडी वगैरह जो है ना ये उन्होंने बिल्कुल यहाँ से कट लगा के तो कुंडी को लहदा कर दिया था 就。So ये देख लें कील भी लगे हुए हैं और ये देखें ये सेपरेट खुल जाता है ये ऐसे और देखें अंदर से रोशनी भी आएगी जब इसको खोल देंगे तो हवा भी लगेगी और सारा कुछ ये देखें अब ये मैं बाहर का आपको सारा व्यू दिखा रही हूँ ठीक है बाहर से शीट ऐसी नज़र आ रही है वो मैं अंदर खड़े हुए वीडियो बना रही थी तो पता नहीं कैसी बनी है अब ये देखें ये वाली हमारी फिक्स है और ये वाली जो है ना ये जो आप देख रहे हैं ये दो पल्लों वाली है ये खुल जाती है ऊपर वाली जो है ना ये आपको नजर आ रही ये बिल्कुल सेपरेट लगी है और ये जो दो पल्लों है ना ये बिल्कुल सेपरेट लगी है इसका अलग काट के उन्होंने लगाया इसका अलग ठीक है और वो बिल्कुल सिंपल वो शीट सीधी लग गई थी इसके अंदर कुंडियाँ भी थी तो इसकी पेमाइश से उन्होंने काट के फिर अंदर से आ, कील वगैरह उन्होंने लगाए हैं और ये देखें ये जैसे ओपन हो जाएगा तो हवा भी लगेगी रोशनी भी आएगी और क्या कहते हैं ये देखें ये अभी मैं आपको ना ये कील वगैरह भी दिखाती हूँ ये देखें ये मैंने इसको ऐसे ये बंद भी आसानी से हो जाएगा जब खोलना है खोलने जब बंद करना सर्दी से भी हिफाजत हो जाएगी बारिश के पानी से भी हिफाज़त हो जाएगी और जब अंधेरी आंधी आती है तो घट्टे मिट्टी से भी जान छूट जाएगी ठीक है और ये देखें ये वाले कील उन्होंने ना सारी ग्रिल पे ऐसे ये देख लें ये वाला ये सारे उन्होंने ना ग्रिल मशीन के साथ होती है ना उसके साथ कील उन्होंने सारी पूरी शीट पे लगाया नीचे वो हमारी पहले वाली ग्रिल थी लोहे की उसके ऊपर इन्होंने ये शीट रखी और ये बस इन्होंने जस्ट जी कील लगा दी हैं और ये बहुत जो है ना मज़बूत काम बन गया है अब मेरी तो जान छूट गई जो इतना घट्टा मिट्टी आता था आंधी तूफान आता था बारिश का पानी आ जाता था तो बड़ी तंगी बन जाती थी तो इसका अब यही बस हल था अब ये देखिए मैं अंदर आके ना आपको कुंडी बंद करके ये भी मैं चेक करवाती हूँ और बहुत अच्छी भी देखने में लुक वाइज भी अच्छी लग रही है और जो है ना आसानी की आसानी भी हो गई है और ख़र्चा भी इतना कोई नहीं है और अच्छी भी लग रही है क्या कहते हैं अब चलो बारिश आएगी अब तो नहीं ना मुझे सामान इधर से उधर उठाना पड़ेगा अभी मैं आपको ना नीचे वो मिस्त्री गए हैं वो नीचे का भी व्यू दिखाती हूँ ये देखें ये हमारा ग्राज है और ये जो ऊपर आपको ना मैं ना ऊपर सीढ़ियों पर खड़ी होकर बना रही थी क्योंकि नीचे वो वर्क वर्कर काम कर रहे थे ना तो फिर मैंने बस सीढ़ियों पर बैठ के ये थोड़ी सी बनाई थी ये देखें जो ऊपर वाली आपको ग्रिल नजर आ रही है ना ऊपर हमारी दूसरी ही सीढ़ी का ना वो शेड आ रहा है तो मोबाइल सही से कवर नहीं कर रहा तो ये देखिए ये जो ऊपर वाला एरिया है ना ये वाला सारा अब उन्होंने ये दे देखें दे दे, ये लगा भी ली है ठीक हो गया बस यही आज का व्लॉग था मैंने कहा कि चले मैं आपके साथ शेयर करूँ अब देखें बाज़ार से पर्दा भी हो गया गुजरने वाले घर में देख भी नहीं सकते और पर्दे का पर्दा भी हो गया और जो बारिश का हल्का फुल्का पानी या आंधी तूफ़ान का घट्टा मिट्टी आता था, था वो भी नहीं आएगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक करिएगा अल्लाह फ़िर